ओके, आई थिंक यू कैन सी द पिक्चर। देखो ये आपकी नेज़ल कैविटी है, यहाँ आप नोज़ से ब्रीथ करते हो और यहाँ से एयर जो है वो, ये है विंड पाइप, ऐसे जाती है, ये पैसेज होता है एयर का। ठीक है, अब ये जो है ना, यहाँ पे आपको ये फ्लैप दिख रहा होगा, फ्लैप टाइप होता है, ये कवर कर लेता है विंड पाइप को जब आप स्वेलो करते हो। एंड सी, यहाँ पर आप देखो जो ओरल कैविटी है, यहाँ ओरल कैविटी लिखा हुआ है ना, यहाँ से आप खाना खाते हो, ये खाना खाते हो, सेम यहाँ से एयर ब्रीथ करते हो, तो इसका पैसेज जो है वो सेम है। नीचे जाके ये अलग डिवाइड हो जाते हैं, ये आपका फूड पाइप आ गया और ये आपका विंड पाइप आ गया। तो मोस्टली क्या होता है जब हम स्वेलो करते हैं तो ये जो फ्लैप टाइप का जो स्ट्रक्चर है ना, एपिग्लॉटिस को बोलते हैं, ये कवर कर लेता है विंड पाइप को। लेकिन कभी कभी क्या होता है, कभी कभी आप जब अगर बोल रहे होते हो या कुछ बात कर रहे होते हो तो व्हाट हैपन्स कि खाना जो है वो यहाँ चला जाता है। खाना आपने खाया ना, तो ये कुछ फूड पार्टिकल यहाँ चले जाते हैं। ठीक है, और जब यहाँ जाते हैं तो जब तक आपके जो विंड पाइप पे फूड पार्टिकल गया है वो निकल नहीं जाता, तब तक आपको खांसी आती रहती है, और जब वो निकल जाता है तो आपकी खांसी बंद हो जाती है। ठीक है, आई थिंक यू कैन सी, ये ईसोफेगस है, ये विंड पाइप है, और यहाँ से आप एयर ब्रीथ करते हो। ओके, और यहाँ से फूड जो है वो जाता है और यहाँ फूड ईसोफेगस में चला जाता है, फूड पाइप में। सो आई थिंक दिस इज़ क्लियर टू ऑल ऑफ यू।